एक कप काढ़ा सेहत वाला और कोरोना को दूर भगाने वाला। हेलो एवरीवन, आई एम आयुषी एंड वेलकम टू माय चैनल द स्प्लेंडिड फूड टेम्पटेशन। आज हम बनाएंगे इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा, सो लेट्स चेक आउट द रेसिपी। काढ़ा बनाने के लिए सबसे पहले हमें पानी बॉईल करना है। तो पानी बॉईल करने के लिए मैंने यहाँ पे एक बर्तन रख दिया है और इसमें मैं 2.5 कप पानी यूज़ करूँगी क्योंकि मुझे 2 कप काढ़ा बनाना है। जब तक ये पानी बॉईल होता है तब तक चलिए हम काढ़े का मसाला तैयार कर लेते हैं। काढ़े का मसाला बनाने के लिए मैंने यहाँ पे क्रशर का यूज़ किया। उसमें मैं ऐड कर रही हूँ 8 काली मिर्च के दाने, 1/2 इंच दालचीनी, 1 बड़ी इलायची, 2 मुनक्का, 4 लौंग, 1/2 इंच अदरक का टुकड़ा, 4 से 6 तुलसी की पत्तियाँ। अब हमें इसे क्रश कर लेना है। पानी हमारा यहाँ पे बॉईल हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 तेज पत्ता और 1/8 टीस्पून अश्वगंधा पाउडर। ऐड कर दें इसे। अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे हमने जो ये काढ़ा का मसाला प्रिपेयर करके रखा था, मिला ले इसे। काढ़ा बॉईल हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा मिठास के लिए गुड़। आप इसके जगह हनी का भी यूज़ कर सकते हैं। और ये हमारा गर्मा गर्म काढ़ा बनके बिल्कुल तैयार है। तो चलिए अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। और हमारा गर्मा गर्म काढ़ा बनके बिल्कुल रेडी है। प्लीज़ आप इसे ट्राई करें और कोरोना को दूर भगाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में एक मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।